वॉशिंग मशीन का प्रॉब्लम है, इसमें आवाज़ बहुत ज़्यादा है। और आवाज़ करने का कारण क्या है, बेल्ट जो है पुली से उतर चुका है, इसीलिए बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। नहीं तो चलने में कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ सही है, लेकिन फिर आवाज़ ज़्यादा है। अब इस बेल्ट को वापस से पुली में चढ़ाएंगे और फिर इसको चलाकर चेक करते हैं। अब हमारा बेल्ट जो है पुली में चढ़ चुका है। अब इसको चलाते हैं। देखिए इसका आवाज़ कम हो चुका है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।